हेलो टाइनी हीरोज। चलो आज कुछ नया सीखते हैं। बताओ, इंडिया का नेशनल बर्ड कौन है? आप ध्यान से सोचिए। ए पैरट, बी पीकॉक, सी स्पैरो। टाइम्स अप। सही जवाब है पीकॉक, जिसे हम कहते हैं इंडियन पी फाउल। ये अपने रंग बिरंगे पंख खोलकर डांस करता है। बारिश के मौसम में इसका डांस सबसे ज्यादा फेमस होता है। पीकॉक हमारे देश की शान है। हमें बर्ड्स और नेचर का ध्यान रखना चाहिए। आज का टाइनी हीरो जीके कंप्लीट। ऐसे ही मजेदार जीके के लिए छोटे हीरोज को सब्सक्राइब करें।